यूँ ज़मीन पर बैठकर क्यों आसमान देखता है। पंखों को खोल, ज़माना सिर्फ उड़ान देखता है। वेलकम बैक टू द चैनल। सो आज हम आ गए एक नए ब्लॉग के साथ। सो आज की वीडियो हम काफ़ी एंजॉय करने वाले हैं। आज की वीडियो काफ़ी बिल्कुल यूनिक होने वाली है, बिल्कुल अलग होने वाली है। सो वीडियो के साथ पूरा बने रहिए, मैं आपको दिखाता हूँ। और एक्चुअली आप ये लोकेशन देखकर आपको लग रहा पूरा जंगल जैसा लग रहा होगा। हालांकि ये कहीं हम जंगलों में पहाड़ों में नहीं आए हैं, ये है वाराणसी ही, बनारस में ही हम हैं। ये है गंगा, इस पार है गंगा, उस पार वाराणसी घाट सारे हैं। आप यहाँ जैसे देखेंगे तो पूरा उस साइड पूरा है। ये आपको ये इतना वाइट दिख रहा है ना, ये गंगा रेती है। उसके जस्ट बगल में जो गंगा ड्रेजिंग का काम चल रहा है, जो एक नया कैनाल बनाया जा रहा है वो है। उसके बाद फिर वहाँ पूरा हॉर्स राइडिंग वगैरह, कैमल सफारी वगैरह होती है। देन उसके बाद वो घाट आ जाता है। सो यहाँ जो व्यू है ना, बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही प्यारा है। और यहाँ का पूरा घाट जो है, घाट बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और यहाँ पर जंगल है, जंगल के बगल में रेती है। सो यहाँ पर हम करने वाले हैं कैंपिंग करेंगे, फूडिंग करेंगे, कुकिंग करेंगे, सब कुछ करने वाले हैं। बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं, बहुत ही एक अलग तरीके से, एक यूनिक तरीके से करने वाले हैं। डेफिनेटली आपको मज़ा आएगा। सो वीडियो के साथ पूरा बने रहिए और इन्जॉय करिए हमारे साथ आप भी। और अगर कोई वीडियो पसंद है प्लीज़ डू लाइक एंड कमेंट शेयर। सो चलिए कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ का पूरा व्यू दिखा देता हूँ, पूरा डिटेल्स दिखा देता हूँ, कैसा व्यू है, लोकेशन क्या है, कहाँ पर है हम। उसके बाद हम लोग कुकिंग स्टार्ट करेंगे। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। अपना टेंट सेटअप कर लिया हुआ है। ये हमारा टेंट सेटअप हो गया। और ये पेड़ की कहा है, ये बबूल का पेड़ है। यहाँ पर जितने ही पेड़ है ना, ये सारे के सारे बबूल के ही पेड़ हैं। कोई और अभी तक मुझे यहाँ पर आसपास कोई और पेड़ यहाँ दिखा नहीं है। सो ये हमारा टेंट सेटअप है। और यहाँ पे हम यहाँ पे आग वगैरह करेंगे, यहाँ कुकिंग वगैरह करने वाले हैं। अगर इस जगह पर आना चाहते हैं, इस जगह की डिटेल्स लेना चाहते हैं तो आप कमेंट करिए, मैं आपको पूरी डिटेल्स दूंगा। आपको मैं सजेस्ट करूँगा कैसे आना है, यहाँ कैसे पहुँच सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा ऐसे ऐसे लोकेशन है वाराणसी के आसपास, जितनी कैंपिंग की लोकेशन है, कैंपिंग करने की है, जहाँ पर आप इजीली कैंपिंग कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, फैमिली पिकनिक के लिए जा सकते हैं। वो सारी चीज़ें मैं बताऊँगा।
बड़ा बार यार बजा दिला ये सुन रही अरे कोई के तो याद नहीं है और टीवी वाला पर क्या है तो उससे बड़ा लंबा हो जाना क्या हो जाएगा तब ये वाला हटा देते हैं तब वो चाट हो चाहिए तब वो चाट तो है ये है ना हाँ तो धोआ भी है साफ है हाँ ठीक है उसमें क्या खाओगे अरे ये डाला मुझे खाएंगे जानवर से खा रहा हूं कच्चा वाला है ना चीज है ऐसे ये था एक उधर से खा दो मैं खा रहा हूँ ऐसे खाओ खाओ बेटा खाओ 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 खा के बताओ कैसा है अच्छा खाओ कैसा खाओ मजा था कोई बात नहीं खाओ खा खा है कैसा है और दूसरा हम सब और टेस्ट करता आग परेशान बहुत किया है और लोग बेटा खाओ मीठा चीता नहीं लगेगा खाओ मैं मीठा नहीं खाती ये वो खाऊंगी पानी से बदल जाऊंगा पानी पानी है तब का वीडियो बनाना है तुमको यहाँ चैंपियनशिप में देखा मारा कपड़ा कहाँ गया ये महाराज ऐसा देखा खेलो जो बीच वीडियो में आ जाए हाथ टन चल रहा कुछ एक बार नुआ मारते का बच्चा मार रुको सो फ्रेंड्स ये देखिए हमने ये इतना हमने तोड़ लिया पूरा ये और इसको दातून के लिए यूज़ करेंगे। हालांकि आज के डेट में बहुत ही ये लोगों के लिए आउटडेटेड हो गया है बट यकीन मानिए बहुत ही हेल्पफुल होता है चीज़ के लिए। बट कहीं मिल रहे हैं तो आप लोग भी करिए। सो थोड़ा सा रेस्ट करेंगे। रेस्ट करने के बाद ये भी क्योंकि ये काफ़ी लेट हो गया है अब यहाँ पे तो अब थोड़ी सी होता है ना काफ़ी घर से भी फ़ोन वगैरह आने लग गए हैं क्योंकि अर्ली मॉर्निंग निकल गए थे। तो अभी यहाँ पे थोड़ा सा रेस्ट वगैरह करेंगे। यहाँ पे सब कुछ हो गया सब ख़त्म हो गया बस पैक करना है। पैक करके बस यहाँ अपना टेंट है इसको भी पैक करेंगे। पैक करने के बाद फिर यहाँ से फटाफट निकलना है हमें। निकलेंगे फिर चलेंगे घर। और थोड़ी सी स्वेटिंग वगैरह हो रखी है क्योंकि हम अभी पहले भी खेला था फिर अभी दोबारा से फिर कुछ खेल लिए यहाँ पे बैडमिंटन वगैरह बहुत मज़ा आ रहा था। तो अभी अंदर से इतनी गर्मी हो रही है ना बता नहीं सकता। सो मैं ये जुगाड़ लगा कर यहाँ रेस्ट कर रहा था। यहाँ पर थोड़ा सा गड्ढा था ये जो हमारा मैट है मैट कैसे बिछा दिया और ये गड्ढे में हो गया। गड्ढे में हो गया यहाँ से आराम से ऐसे टेक लेके बैठ सकते हैं। बहुत ही मज़ा आ रहा है बैठने में। तो चीज़ें होती हैं ऐसे कर सकते हैं
क्योंकि ये देखिए ऐसा कुछ नहीं है, कोई चेयर वगैरह नहीं है। यहाँ पे ये पूरा गड्ढा था और इसने बिछा दिया और इसके अंदर ऐसे एंजॉय कर सकते हैं आप। सो अभी के लिए चलिए थोड़ा सा फटाफट पैकिंग कर लेते हैं, अपना सामान वगैरह पैक करके फिर निकलने की तैयारी करते हैं। मिलते हैं पैकिंग करने के बाद, फिर बाकी अपडेट्स मैं आपको उसके बाद देता हूँ। सो फ्रेंड्स अभी हम यहाँ से वापस हो रहे हैं और हमारी पैकिंग हो गई है पूरा, और बाकी यहाँ से कुछ सामान लेकर एक बाइक से लोग गए हुए हैं और मैं बस थोड़ा सा कुछ सामान बच गया था, मैं चेक कर रहा था कुछ छूट तो नहीं रहा। सो बस यहाँ से हम निकलने वाले हैं, बस निकल ही रहे हैं यहाँ से। सो एक बार मैं आपको पूरा व्यू अपने चारों तरफ का दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड चलिए अभी हम वापस चलते हैं यहाँ से। सो अभी तक आप लोगों में से बहुत लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, क्योंकि जो हम चेक कर पाते हैं 70% लोग ऐसे हैं जो हमारे वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। सो प्लीज़ डू सब्सक्राइब। आपके एक सब्सक्रिप्शन से, आपके सपोर्ट से हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है और ऐसे ऐसे बहुत सारे हम नए नए वीडियोज़ लाते रहते हैं। सो एक कोई भी वीडियोज़ होती है हमारी एक्सप्लोर करते हैं नई लोकेशंस को, और नई जगह हम विज़िट करते हैं, घूमते हैं, कैंपिंग करते हैं अच्छी लोकेशंस में। सो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड। चैनल को सब्सक्राइब नहीं है प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।